अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी, आज की वीडियो ना आप लोगों के लिए बहुत यूज़फुल है और आप लोगों ने इसको एंड तक फुल वॉच करना है क्योंकि आप लोगों को बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। ठीक है, आजकल जो है वो सर्दी का सीज़न स्टार्ट हो चुका है और हर किसी बड़े को, बच्चों को बहुत सख्त ज़ुकाम, नज़ला, खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो ये इतना ज़बरदस्त टोटका है ना इसके लिए कि आप ये सिर्फ 2 दिन आप देंगे ना तो फ़ौरन आराम आ जाएगा। ठीक है ना, इसके लिए हम लोगों ने मलट्ठी लेनी है। सबसे पहले ये देख सकते हैं आप लोग, ये इस तरह से होगी। तो ये हम लोग ने मलट्ठी लेनी है, तकरीबन 1 पाव मलट्ठी, 1 पाव से भी कम है ये मलट्ठी ना। ये 60 रुपीज़ का मैंने पैकेट मंगवाया था और साथ में ये शहद है। ये शहद देख लेंगे, मिचल्स वालों का शहद है। ये देख लें, मिचल्स वालों का शहद है। ये 900 की मैंने पूरी डब्बी मंगवाई थी। तो आधा जो है मैंने इसमें से निकाल लिया है और आधा जो है वो इसी में ही है। तो मैं आप लोगों को जैसे-जैसे बताऊँगी आप लोगों ने वैसे-वैसे ही फ़ॉलो करना है। ठीक है, किस तरह से इसका यूज़ करना है मैं आप लोगों को बताती हूँ। ये देख लें, आधा मैंने इसमें से निकाल लिया और आधा इसी में ही है। तो सबसे पहले आप लोगों ने ये मलट्ठी जो है इसको ग्राइंड कर लेना है, इसको अच्छे से पीस लेना है, इसका पाउडर बना लेना है। ठीक है, ये मेरे पास हैवी ड्यूटी मशीन है। ये बहुत ज़्यादा हार्ड होती है, सख्त होती है मलट्ठी ना। इसके इतने फ़ायदे हैं ना, बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले जो है ना, इसको हम लोग खांसी के लिए इस्तेमाल करते हैं। खुशक खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त है। जिसके रेशा होता है उसके लिए बहुत अच्छी है। एक तो ज़ुकाम होता है ना जो बह जाता है, नज़ला होता है। एक होता है ज़ुकाम जो बहता नहीं है, अक्सर लोगों के दिमाग में जम जाता है। तो ये उसके लिए जो है ना, ये बहुत ज़बरदस्त टोटका है। ये देखें, इस तरह से मलट्ठी को आप ग्राइंड करेंगे, जब इसको पीस लेंगे ना अच्छे से तो ये इसमें से ऐसे जैसे धुआँ निकल रहा हो। तो आप लोगों ने इसको फ़ौरन नहीं खोलना जैसे मैंने खोला था। ये देखें, तो अभी ये मलट्ठी नहीं हुई है सही तरह ना, तो इसको मैं एक दफ़ा फिर जो है ना पीस लेती हूँ। चलें अब हम इसको दोबारा कर लेते हैं। ये मैंने कर लिया था। चलें अब हम इसको खोलते हैं। ये इस तरह से हम इसको खोल लेंगे। ये अभी भी पूरी तरह नहीं पीस जाएगी, ठीक है ना। ये देख रहे हैं अभी भी जो है ना इसके पीसीस उसी तरह पड़े हुए हैं। तो हमें इसके 5 टेबल स्पून जो है ना, हमें ये इसका पाउडर चाहिए। तो बाकी जो है इसको है ना हम छान लेंगे अच्छे से, इस तरह से इसमें डाल के इसको हमने अच्छे से छान लेना है। तो चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ पूरा। ये इसको ऐसे हमने छानना है। ये इतना ज़बरदस्त टोटका है ना, जिसको भी रेशे वाला जो होता है, नज़ला या खांसी, ठीक है ना, जिसका बहता हो या जिसका जो है बहने वाला ना हो ज़ुकाम, वो ज़्यादा ख़तरनाक होता है। तो ये टोटका उसके लिए बहुत ज़बरदस्त है। ये देखें, इस तरह से इसका पाउडर बन चुका है। ये इस तरह से आप लोगों को 5 टेबल स्पून इस पाउडर के चाहिए होंगे। मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। जी, ये हो चुका है। अब आप लोगों ने वो शहद ले लेना है। ये आधा मैंने निकाल लिया है और आधा जो है ये। अब इसके अंदर मैं ये 5 टेबल स्पून जो हैं वो मैं इसके अंदर डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब तक जी मैं इसके अंदर डाल के इसको मिक्स करती हूँ, जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आप लोगों को मैं बहुत ज़बरदस्त टोटका बता रही हूँ। तो एक दफ़ा ज़रूर करके देखना और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो ये जी मैंने डाल दिए हैं इसके अंदर। अब आपने इसको अच्छे से ना मिक्स कर लेना है। ये जी इस तरह का आप लोगों को मिल जाएगा। ये तैयार हो चुका है। अच्छा, अब आप लोगों ने इसको यूज़ कैसे करना है, मैं आपको इसका इस्तेमाल का तरीका बताती हूँ। सबसे पहले ना इसको फ्रिज में रख देना है। ये हो चुका है रेडी। और जो ये जो मलट्ठी बाकी बची है ना, इसको ज़ाया नहीं करना। इसको पैकेट में डाल के फ्रिज में रख देना है आप लोगों ने, ठीक है ना। क्योंकि ये जो जितनी मलट्ठी ये वाली थी ना, ये आप लोगों की पूरा सीज़न चल जाएगी। जब ये ख़त्म हो जाएगा तो आप इसको फिर दोबारा पीस लेंगे ना, तो फिर ये दोबारा इसका पाउडर बन जाएगा थोड़ा सा, ठीक है। तो ये इसको आपने ज़ाया नहीं करना, इसको पैकेट में डाल के फ्रिज में रख देना है इस तरह से, ठीक है। अब हम इसको फ्रिज में रख देते हैं। पैकेट को ऊपर से बंद कर देना है। तो जी मैं आप लोगों को बताती हूँ आपने इसको यूज़ कैसे करना है। सबसे पहले आप लोगों ने थोड़ा सा छोटा सा अदरक का पीस लेना है, ठीक है। साथ में हम लोग लेंगे 1 पीस दालचीनी का, 2 हम लेंगे छोटी इलायची, 1 टीस्पून जो है 1 टीस्पून हम लोगों ने लेना है ज़ीरा, 1 टीस्पून सौंफ और थोड़ा सा हम लोगों लेंगे सब्ज़ कहवा, या जो सब्ज़ कहवा भी ले सकते हैं, या लेमन ग्रास जो होता है ना, आप ये वो भी ले सकते हैं, ठीक है ना।
और एक बड़ा ग्लास जो होता है ना, आप लोगों ने पानी का लेना है, ये वाला ग्लास जो होता है, ठीक है। ये हम बड़ा ग्लास पानी का लेंगे। तो जी सबसे पहले आप लोगों ने ये पानी जो है इसको रख देना है और सारा कुछ इसके अंदर हमने डाल देना है। ये हमने पैन रख दिया है, अब हम इसके अंदर डालेंगे वो बड़े वाला ग्लास पानी का। ये हमने डाल दिया है और इसके अंदर अब हम सारी चीज़ें डाल देंगे ये वाली, ठीक है ना। इसको हम लोगों ने बहुत देर तक बॉईल करना है, जब तक ये पानी आधा ना रह जाए। ये जी हो चुका है, पानी भी देख लें आप लोग, आधा रह चुका है इसमें से, ठीक है। तो अब हम इसको छान लेते हैं। देखें ये बिल्कुल, मैं आप लोगों को इसका कलर दिखा देती हूँ, ये पक पक के जो है ना आधा रह चुका है। आप लोग इसमें शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं जो हूँ वो चीनी नहीं लूँगी, क्योंकि शहद डालेंगे हम इसके अंदर, तो इस वजह से आप लोग इसके अंदर चीनी चाहें तो ऐड कर सकते हैं। तो जी हो चुका है रेडी, अब हम इसको छान लेते हैं। ये देखें, ठीक है। और अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे आधा चम्मच, एक पूरा चम्मच नहीं बल्कि आधा चम्मच शहद का और मलट्ठी का, वो हम इसके अंदर शामिल करके फिर इसको गरम गरम पीना है। इतना अच्छा, इसका टेस्ट भी बहुत मज़े का होगा और ये इतना इफ़ेक्टिव होगा ना कि 2 दिन में आप लोगों को आराम आ जाएगा नज़ले ज़ुकाम और खांसी से। मेरे बच्चों को और मुझे इसी तरह होता है, तो ये इतना ज़बरदस्त रहता है कि 2 दिन के अंदर फ़र्क पड़ जाता है। तो जी उम्मीद है जी आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो जी मेरे चैनल को कर दें आप लोग सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कैसा रहा आप लोगों का ये टोटका। तो जी एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करना। तो जी नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।